हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बबली किचन। आज हम आलू पूरी बनाएंगे, बिल्कुल हलवाई स्टाइल की। चलिए देखते हैं इसको हम कैसे बनाते हैं। इसको बनाने के लिए हमने ये कटोरी ली है, इससे हमने 2 कटोरी गेहूं का आटा लिया है। 2 कटोरी आटा लेंगे गेहूं का और 1 सर्विस स्पून सूजी। इसको डालने से पूरी क्रिस्पी बनती है। 1 चम्मच नमक, आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हम हाथ से मसल लेंगे, इससे इसकी खुशबू बढ़िया आती है। अब इसको मिक्स कर लेंगे। पहले आटे को अच्छी तरह सारा मिक्स कर लें ताकि नमक अजवाइन सब इसमें मिक्स हो जाए, सूजी भी। अब हम इसमें 2 सर्विस स्पून ऑयल डाल देंगे, इसी से पूरी खस्ता बनेगी। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। ये मोइन सारा अच्छी तरह मिक्स हो जाना चाहिए इसमें। अब हमने आधा कटोरी पानी लिया है और एक सख्त आटा इसका गूंदना है। इतना आटा गूंदने में हमारा आधा कटोरी पानी लग गया है, 1 चम्मच और ऊपर लगा है। इस तरह से हम आटे को थोड़ा सख्त गूंद लेंगे, थोड़ा सा इसको हाथ से मसल के, और इस तरह का आटा हमारा होना चाहिए। अब हम आटे को सेट करने के लिए 10-15 मिनट हम सेट होने के लिए रख देंगे। ये पूड़ी के लिए हमारा आटा तैयार हो गया है। ये 3 बॉयल आलू लिए हैं, इनको हाथ से ही मसल लिया हमने बीच में, ताकि मोटे मोटे थोड़े पीस अच्छे लगते हैं। 4 टमाटर की प्यूरी बना ली है मिक्सिंग ग्राइंडर में, और 1 प्याज, इसको पतला पतला चॉप कर लिया बारीक बारीक। 1 चम्मच मेथी, सूखी मेथी, और 1 टेबल स्पून हमने लहसुन अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट लिया है, और ये थोड़ा सा हरा धनिया गार्निश करने के लिए। मसालों में 1 चम्मच नमक, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच काली मिर्च, आधा चम्मच देगी मिर्च, आधा चम्मच आमचूर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच 2 लाल मिर्चें, 1 तेज पत्ता, 1 मोटी इलायची और 2-3 लौंग, और आधा चम्मच गरम मसाला, और 1/4 चम्मच हींग डालेंगे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें 1 कड़छी तेल डाल देंगे। तेल गरम होने पर उस पर हम इलायची को तोड़ के डालेंगे ताकि उसका फ्लेवर अच्छा आए। तेज पत्ता और लाल मिर्च साबुत डाल के, लौंग, इसको थोड़ा फ्राई करेंगे। खड़े मसाले पहले साबुत मसाले डाल के इनको फ्राई कर लेंगे। अब इसमें जीरा भी डाल देंगे, जीरा भून जाएगा। देखिए जीरा भी भून गया हमारा। अब हम इसमें 1 टेबल स्पून अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे, और इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। और आपने कड़छी से अच्छी तरह हिलाना है, अदरक कई बार नीचे तले में चिपक जाता है। ये अदरक लहसुन का पेस्ट भी फ्राई हो गया। अब हम इसमें प्याज डाल के इसको भूनेंगे अच्छी तरह से। अच्छी तरह प्याज को भूनना है, जैसे कलर उसका चेंज होने लगे। अब हम इसमें 1/4 चम्मच हींग डाल देंगे। हींग डाल के इसको अच्छी तरह भून लेंगे। जो 1 चम्मच धनिया साबुत, आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी, काली मिर्च आधा चम्मच, गरम मसाला हम सबसे बाद में डालेंगे। अब इसको अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब हमने जो टमाटर की प्यूरी बनाई है वो टमाटर इसके अंदर डाल देंगे, और इसको अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक ये ऑयल ना छोड़ दे। अब इसमें नमक डाल देंगे, आमचूर भी डाल देंगे, और कसूरी मेथी जो है उसको भी हाथ में मसल के उसको भी डाल देना है। कसूरी मेथी से इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है आलू का। यही सीक्रेट है जो बिल्कुल हलवाई स्टाइल के हमारे आलू बनेंगे। कसूरी मेथी आप ज़रूर डालें इसमें, उसी का फ्लेवर बढ़िया आता है। ये देखिए इसने साइड से ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया। हमारा मसाला जो है वो अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हम इसमें आलू डाल देंगे।
और 1 मिनट इनको मिक्स करेंगे, भून लेंगे थोड़ा मसाले के साथ। ये देखिए मसाले में आलू अच्छी तरह भुन चुके हैं। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। आपने जितनी ग्रेवी रखनी है उसके हिसाब से आप पानी डाल दें। हमने 1 कप भर के पानी डाल दिया, बड़ा मग। जितनी गाढ़ी या पतली आपने ग्रेवी रखनी है उसके हिसाब से पानी डाल दें। अब हमने इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल दिया है और इसको 2 मिनट ढक के अच्छी तरह पकने देंगे। ये देखिए हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गया। अब ऊपर हम थोड़ा हरा धनिया गार्निश करने के लिए डाल देंगे। ये हमारे आलू बनके तैयार हो गए हैं। ये देखिए कितने बढ़िया आलू बने हैं और इसका कलर देखिए कितना अच्छा आया है। और ये हमारा आटा भी सेट हो गया पूड़ियों का, बढ़िया आटा। और इसको आप जितना आटा सख्त गूंदेंगे आपकी पूड़ी उतनी क्रिस्पी बनेगी और ज़्यादा जो है ये तेल भी नहीं सोखेगी। अब इस तरह से इसके 2 पार्ट कर लें आप और बेलन में इसको अच्छी तरह से रोल कर लें, एक लॉग सा तैयार करके। और इसकी छोटी छोटी पूड़ी जितनी आपने साइज़ बनानी है उतना आटा तोड़ के रख लें। एक साइज़ की आपने पूड़ी जितनी बनानी है आपने। ये हमने सारे टुकड़े इसके आटे के करके रख लिए हैं, पेड़े। आधे आटे के अभी हम बना रहे हैं ये। और इस तरह से हाथ में इसको मसल के आपने इस तरह हाथ से मसल के आपने इसके गोल गोल पेड़े बना लेने हैं। और अब हम एक चकला लेंगे, उसको थोड़ा सा घी से आप ग्रीस कर लें बेलन को भी। इसमें आप सूखा आटा मत लगाएं क्योंकि सूखा आटा लगाने से तेल फिर गंदा हो जाता है। और इस तरह से आप इसको गोल गोल बेल लें। बहुत ज़्यादा मोटी ना बेलें, हम पतली अच्छी लगती है थोड़ी। हम पतली खाते हैं पूड़ी, वैसे आप अगर मोटी खाते हैं तो आप थोड़ी मोटी बेलें। हमने इस तरह से जैसे हम रोटी बनाते हैं उतनी, उससे थोड़ी सी मोटी पूड़ी बेल लें। ये हम सारी पूड़ियाँ इसी तरह से बेल के रख लेंगे। और तेल कढ़ाई में गरम होने के लिए रख दिया है। तेल हमारा गरम हो चुका है। अब हम इसमें आराम आराम से एक एक करके पूड़ी डाल देंगे। पहले उसको नहीं छेड़ें, अपने आप पूड़ी जब फूल जाएगी तब आप हल्का सा इसको दबा के इसको ऊपर थोड़ा सा इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डालें ताकि पूड़ी ऊपर से भी पक जाए। और ये देखिए इस तरह से इसको पलट लें। अब जितनी क्रिस्पी खाना चाहते हैं, जितनी ब्राउन करना चाहते हैं आप उतनी कर लें अपने हिसाब से। ये देखिए हमारी कितनी बढ़िया पूड़ी फूल के तैयार हुई है। अब इसमें सारी पूड़ियाँ हमारी इसी तरह से फूलेंगी। अगर आप इस तरह से हमारे हिसाब से आटा गूंदेंगे तो बहुत बढ़िया पूड़ी क्रिस्पी बन के तैयार होगी। फ्लेम जो है वो मीडियम ही रखें। ये देख कितनी करारी क्रिस्पी पूड़ी बनी है। इसी तरह से हम बाकी की सारी पूड़ियाँ भी बना लेंगे। ये देखिए एक और पूड़ी आपको बना के दिखाते हैं। आपने इसको पहले नहीं छेड़ना, ये जब अपने आप ऊपर आनी शुरू हो जाएगी तब आप इसको हल्का सा पुश करें बस साइड से। और ये देखिए पूड़ी फूल के तैयार होगी। क्या बढ़िया पूड़ी बनी है। और फिर इसको आप पलट दें और जितनी आप करारी करना चाहते हैं इसको उतनी करारी कर ले। ये देखिए क्या बढ़िया हमारी पूड़ियाँ सारी एक जैसी फूली हैं, बन के तैयार हो गई हैं। कितनी बढ़िया क्रिस्पी पूड़ी बन के तैयार हुई है। अब हमारे आलू भी तैयार हो गए हैं। अब गर्मा गर्म पूड़ी और आलू हम सर्व करेंगे। साथ में दही, दही बहुत बढ़िया लगती है। और ये मिक्स अचार है, साथ में अचार खाएं और बढ़िया नाश्ता, आप गर्मा गर्म नाश्ता आप खाएं। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर ज़रूर करें। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन क्लिक करना ना भूलें। राइट हैंड पे बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंच सके। और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट रेसिपी में फिर मिलते हैं। थैंक यू एंड हैव ए नाइस डे।